बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल और बहुत ही मज़ेदार चिकन कढ़ाई बनाने का तरीका बताऊंगा, जिसमें कोई मसाला इस्तेमाल नहीं होता। आपने ऐसी मज़ेदार कढ़ाई कभी भी नहीं खाई होगी। आइए अब इस रेसिपी की तरफ चलते हैं। हमें जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं: चिकन, टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और नमक। सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल डालें। जब ऑयल गर्म हो जाए तो उसमें लहसुन फ्राई करें और साथ चिकन डाल दें। फिर चिकन को थोड़ा सा भून लें। जब चिकन का रंग बदल जाए तो उसमें प्याज शामिल करें। साथ ही हरी मिर्चें और अदरक और टमाटर शामिल करें। फिर पानी डालें और गलने के लिए रख दें। जब पानी खुश्क हो जाए और टमाटर गल जाए तो उसमें नमक शामिल करें। फिर चिकन को अच्छी तरह भून लें। जब चिकन भून जाए और उसका रंग ऐसे हो जाए तो आपका चिकन तैयार है। अब हरी मिर्चें और अदरक डालकर पेश करें। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।